इंसानों के ना होने के 1 महीने बाद दुनिया की सभी नदियों में साफ पानी बहना शुरू हो जाएगा। नेचर अपना काम करना शुरू कर देगा। धरती पर से पॉल्यूशन का स्तर एकदम नीचे आ जाएगा। हर जगह पेड़ पौधे उगने लगेंगे। पूरी धरती हरी भरी और प्रदूषण मुक्त होने लगेगी। 1 साल के बाद सर्दी, गर्मी और बारिश के मौसम में अंतर आ जाएगा। समुद्र और नदियों में जल जीवन फिर से बढ़ने लगेगा। मानव द्वारा बनाई गई हर चीजों पर कुदरत अपना असर दिखाना शुरू कर देगी। इमारतों का नाश होना शुरू हो जाएगा और 10 साल के बाद पूरी दुनिया में धरती हरे कलर की दिखने लगेगी। मानव द्वारा काट दिए गए जंगल एक बार फिर से हरे भरे हो जाएंगे। धरती के मौसम में एक बहुत बड़ा अंतर आ चुका होगा।